नो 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 नो, ये क्या, यहाँ तो सारे लोग डूब रहे हैं पानी में। अरे ये क्या है, डॉगी है। ये देखो कितना प्यारा सा डॉल है। वाह, ये लोग तो डूब रहे हैं। ओह नो, ये लोगों को मुझे किसी तरह से बचाना पड़ेगा। ये देखो पिंक कलर का कितना क्यूट डॉल है। वाह, अरे ये देखो, ये तो व्हाइट कलर का डॉल है। वाह, कितना प्यारी डॉल है। ओहो, ये देखो, ये ग्रीन कलर का डॉल है। ओह नो, मुझे किसी तरह से ये लोगों को बचाना पड़ेगा। देखो ये डॉगी है। वाह डॉगी, तुम डूब रहे हो, मैं तुम्हें बचाता हूँ, रुको। चलो जेसीबी लाने जाता हूँ, मैं इन लोगों के लिए एक जेसीबी लेके आता हूँ। ओहो, ओ नो नो, ये देखो, वाह कितना अच्छा जेसीबी है। चलो मैं इसे लेके चलता हूँ। किसी भी हाल में सारे लोगों को इस जेसीबी से मुझे बचाना है। ओ नो, ये तो चल पड़ा। वाह देखो कितना अच्छा से चल रहा है। ओ नो, चलो चलो चलो। ओहो, पिपी हट जाओ, अब सभी लोग को बचा लूंगा मैं। ओहो, जेसीबी सभी लोगों को निकाल दो यहाँ से किसी भी हाल में। ओ नो, देखो अब जेसीबी अपना काम करेगा। ओहो, वाह, जेसीबी अपना जगह पर खड़ा हो गया। देखो यहाँ पे व्हाइट कलर का डॉल को निकाल रहे हैं हम। वाह देखो, ये तो निकल गया। ओ नो, वेरी नाइस। चलो चलो, तुम्हें मैं निकाल के रख दे रहा हूँ। ओहो, देखो ये डॉल तो रखा जाएगा अब निकाल के। वाह वेरी नाइस। ओ नो नो नो, ये कहाँ जा रहा है। चलो इसे मैं साइड में रख देता हूँ। वाह, ये तो साइड में आ गया। चलो जेसीबी, अब दूसरा डॉल को मैं निकालता हूँ। वाह वाह, जेसीबी ने एक डॉल को तो निकाल के रख दिया है, अब दूसरा डॉल को निकालता है। ओ नो, संभल के, जेसीबी कहीं ना गिर जाए पानी में, फिर निकाल भी नहीं पाओगे। वाह देखो, इसको मैं अब निकालता हूँ। वाह, ये ग्रीन वाला डॉल को मैं निकाल दिया। वाह वेरी नाइस। चलो पिपे हुई पे चलो, ये भी अपना जगह पे पहुंच गया। वाह वेरी नाइस। अब चलो, अब मैं दूसरा डॉल को निकालता हूँ। वाह वेरी नाइस। ओहो, ओ नो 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 नो, वेरी नाइस। ओहो, चलो चलो चलो, अब इसे भी निकाल देता हूँ। देखो अब ये पिंक कलर का भी डॉल निकल जा रहा है बाहर। वाह, कितना अच्छा से जिसे भी काम कर रहा है। वाह वेरी नाइस, इन लोगों को मैंने मदद कर दिया। देखो, वाह वेरी नाइस। चलो मैं इन्हें भी निकाल के रख देता हूँ। वाह देखो, ये भी निकल गया। ओहो, ओ नो, देखो कितना खूबसूरत लग रहा है तीनों डॉल। चलो मैं इसे डंपर पे लोड करके हॉस्पिटल लेके चला जाता हूँ। हट जाओ, पिपे हुई पिपे। देखो डंपर कितना अच्छा से चल रहा है। वाह, चलो डॉल तुम लोग चलो बैठो, मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेके चलता हूँ। ओ नो, ये तो अट ही नहीं रहा। चलो मैं बड़ा सा एक कार लेके आता हूँ। देखो मैं इस कार पे इन लोगों को बैठा कर लेके जाऊँगा। वाह वेरी नाइस। पिपे हुई, चलो तुम लोग बैठ जाओ। वाह, दोनों बैठ गए आराम से। ओहो, ओ नो, सारे लोगों को मैं अब एक एक करके पहुंचा दूंगा। चलो ये डंपर गया। वाह, ट्रक कितना प्यारी डॉल है, ट्रक पे जा रही है। ओहो, पिप हट जाओ सब लोग। ओहो, ओ नो, देखो कितना खूबसूरत है। वाह, चलो डॉल अब तुम लोग को भी मैं रख देता हूँ बड़ा सा गाड़ी पे। पिप हुई पिप। अरे वाह, ये भी पहुंच गया। वेरी नाइस। ओहो, चलो कोई बात नहीं, मैं इन लोगों को यहाँ पे रख दे रहा हूँ, डॉक्टर आएगा इलाज करेगा। चलो मैं जेसीबी से दूसरे लोगों का मदद करता हूँ। वाह, चलो मैं अब किसे निकाल देता हूँ। वाह वेरी नाइस। ओहो, पानी से मैं धीरे धीरे करके सभी को निकाल दूंगा। वाह देखो, अब मैं इस प्यारी सी डॉल को निकाल देता हूँ। ओहो, वाह देखो, ये प्यारी सी डॉल अब निकलेगी पानी से। ओ नो, देखो किस तरह से जेसीबी से उठा लिया है। वाह वेरी नाइस, जेसीबी से बार बार गिर जा रहा। चलो अब ये लटक गई। ओहो, ओ नो, चलो पिप। ओहो, ये जेसीबी तो बहुत काम का है। वाह वेरी नाइस। चलो तुम्हें मैं यहाँ रख देता हूँ। ओहो, चलो मैं तुम्हें भी अभी गाड़ी में बैठा कर डॉक्टर के यहाँ ले जाऊँगा। वाह देखो, ये ग्रीन कलर का कार पे मैं इस लड़की को डॉक्टर पे ले जाऊँगा। वाह, इस डॉल को बैठा के मैं इस डॉक्टर को ले जाऊँगा। ओहो, ओ नो, चलो पिप हुई। चलो मैं इसे भी यहाँ ला के रख दिया। ओ नो, देखो सारे लोग आराम कर रहे हैं। अब इन लोगों का पारी है, कैट का और डॉगी का। वाह, अब ये कार को मैं इधर लेके जाता हूँ। ओ नो, चलो ये कार को मैं ऊपर रख देता हूँ। वाह क्या बात है, देखो इस कार पे इस डॉगी को बैठा के लेके जाऊँगा। डॉगी का मुड़ी टूट गया है। वाह, डॉगी का सर अलग हो गया है। वाह, चलो, ओ नो, ये क्या, ये सर तो गिर गया। वाह वेरी नाइस। चलो पिप हुई।
चलो मैं इसे यहाँ लगा देता हूँ, डॉगी के सर को यहाँ रख देता हूँ, यहाँ पे बदन रख देता हूँ। वाह वेरी नाइस। ओहो मैं इस लास्ट में इस बिल्ली को मैं निकालता हूँ। वाह वेरी नाइस। चलो इस बिल्ली को भी मैं बचा लिया। ओहो ओ नो, चलो ये कहाँ जाएगा, इसे भी मैं हॉस्पिटल लेके जाता हूँ। वाह देखो ये हॉस्पिटल भी आ गया। वाह चलो यहाँ पे मैं रख देता हूँ, तुम आराम करो बिल्ली यहाँ पे। चलो ये मैं कैट को भी रख दिया। ओहो अरे ये क्या है, ये देखो ये तो कोई चूहा है। चलो देखता हूँ। अरे चूहा तू क्या कर रहा है यहाँ पे? अरे ओ ये क्या, ये तो उछल रहा है। अरे चूहा भी उछल रहा है देखो। अरे वाह चलो छोड़ा चूहा, तुम्हें भी मैं वहाँ रख देता हूँ। ओहो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वाह वेरी नाइस। ओहो देखो ये क्या है, ये तो ऑटो रिक्शा है। वाह अब इसे मैं चलाता हूँ। वहीं पिप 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 पिप। ओहो ये भी चल पड़ा। वाह कितना अच्छा चल रहा है। ओहो बिना ड्राइवर का चल रहा है। चलो वाह वेरी पिप पिप। ये भी यहाँ पे रखा गया। वाह सब एक जगह आ गया है, देखो कितना अच्छा लग रहा है। ओहो वेरी नाइस। अरे ये क्या, ये चूहा, चलो मैं इसे गन से मार देता हूँ। क्यों? वाह देखो चूहा कहाँ भी आ गया। चलो छोड़ो चूहा को। ये क्या है? वाह ये तो पिंक कलर का कार है। वाह पिप पिप हुई हुई। वाह ये भी आ गया यहाँ पे, देखो बच्चों। वाह चलो अब मैं इधर आता हूँ। देखो ये पुलिस वैन है। चलो पिप पिप हुई हुई। ये पुलिस वैन को भी मैंने यहाँ पर लगा दिया। देखो वाह कितना खूबसूरत लग रहा है। चलो वाह ये देखो कितना खूबसूरत डॉल है, जिन्होंने अपनी गाड़ी कितना खूबसूरत रखा है। वाह चलो तुम्हें भी मैं लगा देता हूँ। वाह ओ नाइस वेरी नाइस। ओहो अरे ये क्या है, ये तो एरोप्लेन है। वाह देखो ये तो चल रहा है, देखो। वाह ये भी यहाँ पे आकर लग गया। देखो सब एक लाइन से खड़ा हो गया है। वाह अरे ये क्या है, ये तो बंदर मामा है, मैंने तो इन्हें देखा ही नहीं था। वाह ढोलक बजा रहा है, देखो ढोलक मामा ढोलक मामा ढोलक मामा बंदर मामा ढोलक मामा बंदर मामा ढोलक मामा। चलो ये आ गया यहाँ पे, इसे भी मैं यहाँ रख देता हूँ। वाह वेरी नाइस। ओहो वाह क्या बात है। देखो ये क्या, ये तो पिंक कलर का कार है। वाह वेरी नाइस। चलो पिप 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 हुई हुई। ये पिंक कलर का कार भी मैंने चला के रख दिया यहाँ पे। देखो सारे लोग यहाँ पे आ गए। वाह अरे ये क्या है, अरे ये तो कार है, एक स्कूटी। चलो मैं इसे चलाता हूँ। वाह पिप पिप हुई हुई। ये कार को, ये स्कूटी को मैं चला रहा हूँ, कार छोड़ दिया। चलो मैं अब कार को लेकर आता हूँ। वाह देखो वाह पिप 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 हुई हुई हुई। ओहो ओ नो कितना अच्छा से चला। वाह वेरी नाइस। अरे ये अब छोटा छोटा कार को मैं चलाता हूँ। वाह ये तो चल पड़ा। वाह देखो एक दूसरे में धक्का मार दिया। चलो इसे मैं चलाता हूँ, ये नहीं चला। वाह ये देखो इसे भी मैं चला दिया। वाह वेरी नाइस। ओ नो ओहो देखो छोटा छोटा एरोप्लेन है। वाह ये क्या है, ये तो झूमर है, कितना खूबसूरत झूमर। वाह ये तो घूमता भी है, देखो। वाह वेरी नाइस। वाह नाइस। ओहो